हे गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज से करते हैं मोटो ब्लॉगिंग की शुरुआत अपने चैनल पे। तो मम्मी ने जाना था बाज़ार, तो इसी बहाने बना लेते हैं एक छोटी सी वीडियो। तो लेट्स गो। तो चलो दोस्तों, चलते हैं बाज़ार की ओर।
मम्मी को नहीं आया कुछ भी पसंद, तो चलते हैं हम घर की ओर। पाँच छः दुकानें घूमने के बाद, टाइम वेस्ट करने के बाद आखिरकार खाली हम घर जा रहे हैं। देखो दोस्तों, मंदिरों की शुरुआत हो चुकी है, सामान आ चुका है, पंडाल लगना स्टार्ट हो गया है। थोड़े दिन के बाद हम आपको मंदिर का मेला दिखाएंगे अपने यूट्यूब चैनल पे। मैं और मम्मी आए थे दीदी के बच्चे के लिए कपड़े लेने, तो पूरे बाज़ार में कहीं मिले नहीं अच्छे कपड़े, तो अब हम आ गए हैं ट्रेंड्स के शोरूम में। तो देखते हैं कुछ अच्छा मिलता है तो ख़रीदते हैं। तब तक के लिए आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। तो गाइस, हमने ले ली हैं 2 ड्रेसेस बच्चे के लिए। तो गाइस चलते हैं हम घर की ओर। आखिरकार मिल ही गया हमें ड्रेसेस। तो गाइस हम आ गए हैं घर वापस। इस वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड। होप सो आपको वीडियो अच्छी लगी हो, तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। सो बाय बाय।